स्वागत है आप सभी लोगों का। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक नोटिस जारी किया है। आज का दिनांक है, अभी जस्ट आ ही रहा है वीडियो। तो 1 मार्च 2025 की है। ये किस एग्जाम के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, तकनीक सहायक की है, जूनियर असिस्टेंट जो है उनकी है। परीक्षा का विज्ञापन संख्या दिया गया 8 सन 2022। ये मुख्य परीक्षा के लिए, ठीक है। पदों की संख्या यहाँ पर दिया गया है 1262 है। इसकी टंकण परीक्षा के लिए 15,174 व्यक्तियों को परिणाम घोषित किया गया था। और इनकी परीक्षाएं 19/12/2024 से लेकर 30/12/2024 तक इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस, रजत ओमेन कॉलेज ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट, लखनऊ में कैंपस में होती है। इसमें आप देख रहे हैं कुल 15,174 अभ्यर्थियों में से 8,956 अभ्यर्थी टंकण परीक्षा में उपस्थित होते हैं और 6,218 जो है अनुपस्थित रहते हैं। आयोग द्वारा जो है इसमें से देख रहे हैं 4,613 अभ्यर्थियों को अंतिम परीक्षा में सफल घोषित किया गया है, ठीक है। और 4,343 अभ्यर्थी असफल घोषित होते हैं। इसी क्रम में जितने भी जितने भी अभ्यर्थी हैं जो 4,613 जो है, इनकी लिस्ट जारी की गई है। अंतिम लिस्ट में है, देख रहे हैं नीचे आप लोग जाएंगे इसी नोटिस में, तो यहाँ रोल नंबर वगैरह लिखा हुआ है। जिन जो सभी अभ्यर्थी सफल हुए हैं उनका रोल नंबर दिया गया है, ये रोल नंबर के हिसाब से है। और यहाँ विज्ञापन संख्या दिया हुआ है, सफल अभ्यर्थियों की सूची दी गई है। आप सभी लोगों को बधाई हो जिनका हो चुका है। और यूपी अभी हाल ही में कई एग्जाम का डेट आ चुका है, जैसे बीपीओ वगैरह हो गए और मंडी सचिव का जो हो गया, और आने वाले परीक्षाओं जैसे लेखपाल और काफ़ी सारे एग्जाम आ रहे हैं। इस इन यूपी स्पेशल आप जो है इस चैनल से ज्वाइन कर जुड़ सकें। इसकी कवर की गई यहाँ पे इस चैनल पे, आप लोग ज्वाइन जरूर करें। आप सभी लोगों का धन्यवाद।